Shloka. But this is... I'll just refresh it for you guys. I'll just refresh okay, it for perfect. You because, yeah, it, people should be able yes, to... Yes, yes, all the time. Logo ke doubts hote hain ki bhaiya photo edit hai. Doubt nahi hona chahiye. Ye Teespring ka hai. Ye jaise maine bola ki one of the Teespring accounts. So this is, guys, now let's talk about this. This is profit. This is not revenue, first of all. As you can see, और 1 लाख से ऊपर आइटम सोल्ड हो चुके हैं. सो 1.4 मिलियन राइट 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 नहीं और श्लोका सारे टैक्स पे करते हैं, तो अब कोई उसको वो करना. श्लोका इज वेरी वेरी लाइक फर्म विद हिज टैक्सेस. Hey, what is up everyone? Welcome back. और जैसे मैंने आप सब लोगों के साथ वादा किया था, आज मैं इंटरव्यू कर रहा हूँ एक ऐसे एंटरप्रेन्योर के साथ जिसको मैं एटलीस्ट लाइक 2016 से जानता हूँ. तो 4 साल हो चुके हैं, मतलब जितना मुझे मेरी जर्नी में टाइम हुआ ई कॉमर्स में उतना टाइम हो गया है मैं इस बंदे को जानता हूँ. मैं बड़ा कैजुअल रखने वाला हूँ बिकॉज ही इज वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइन. और साथ ही साथ ये इंटरव्यू मैं इस वजह से कर रहा हूँ कि हम लोगों को दिखा सकें कि क्या पॉसिबिलिटी है मेक मनी ऑनलाइन में. अब इसके पीछे बहुत से रीजंस थे कि ये वीडियो जो है बहुत ज्यादा रॉ और बहुत ज्यादा कैजुअल होने वाली है, बिकॉज मेरा जो वीडियोस डालने का जो मकसद है यूट्यूब के ऊपर वो ये है कि लोगों को ये बताना है कि जस्ट टू शो ऑफ करने के लिए जो लोग सोचते हैं कि ना अगर कोई पैसा कमा रहा है तो उसके पास गाड़ियां होंगी, उसके पास बंगला होगा, उसके पास ये होगा, उसके पास लंबोर्गिनी होगी, उसके पास 2 सेक्सी लड़कियां खड़ी होंगी, तो ये मिथ हमने तोड़नी है. अब ये बीइंग एन इंडियन ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम शॉर्ट्स पहने कैजुअल रहे चाहे बनियान में बैठे हो और वी शो कि व्हाट्स पॉसिबल. सो टुडे वी हैव श्लोका, वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइंड हु इज लाइक हु हैज डन मल्टीपल मिलियंस इन प्रिंट ऑन डिमांड इंडस्ट्री. सो मैं शॉपिफाई ड्रॉप शिपिंग ई कॉमर्स करता हूँ एंड ही इज टोटली इन टू प्रिंट ऑन डिमांड इंडस्ट्री. और मेरे पास बार बार क्वेरीज आ रही थी कि सर प्रिंट ऑन डिमांड के लिए बताइए, नेक प्रिंट ऑन डिमांड के बारे में कुछ शेयर करो. सो आई हैव समवन हु इज अ प्रो जिससे मैं खुद पूछता हूं कि भाई हाउ टू गेट इनटू प्रिंट ऑन डिमांड फॉर अ न्यू प्रोडक्ट, व्हाट्स हॉट इन द मार्केट. सो नाउ वी हैव श्लोका. सो ओवर टू श्लोका, लेट्स हियर समथिंग फ्रॉम श्लोका हु ही इज एट द सेम टाइम कि वो कहाँ से है, कितने लंबे टाइम से बिजनेस कर रहे हैं. सो लेट्स हियर फ्रॉम श्लोका. हे वेलकम श्लोका. Thank you, Nick. Hi, Nick. And hello to all your viewers also. Good to be here. Thank you for the intro. I have been in this industry for the last 7 years. मैंने 2013 में अपना graduation complete किया था NIFT से. In fact, मैं जब college में था उस समय से मुझे ये रहता था कि how is it possible to make money online? I used to see people like post these things and I had this curiosity, is it really possible, can it be done? So in my fourth year when in 2013 I used to see what are the different ways of making money online, and that time only I found out about Teespring. One day I was browsing Warrior forum, so by then in fact I was already doing some CPA stuff, like where for the CPA companies that generate leads and they would pay me. So at the time of my graduation, I was already making some money, like 46,000 rupees money per month. So when I graduated, I got a job in an MNC, job placement. But like they were offering me a similar money to what I was already making per month. So in fact, I never joined that job. And I continued in this industry. And when I stumbled on Teespring, I found it really fascinating. Since I already had some money, I thought, okay, let me try it out. And on my fifth campaign, it was really hot at that time. On my fifth campaign, I hit a gold mine. I think I sold somewhere about 100 plus units on that campaign. And then I realized, okay, what I'm doing right now is good, but this is where the real money is. And I was hooked from that time. And fortunately, everything worked out. And I started as started alone, and then now I have a team. I have a team of 10 people working with me, and we are fully focused in the print on demand. It started with Teespring. Now we are selling on a lot of other platforms. We are doing a lot of
products. हम t-shirts करते हैं, started with t-shirts, now we are doing jewelries, blankets, there are a lot of products and a lot of platforms that we are using now. So that's my story. Awesome, awesome, Shloka. So Shloka actually Teespring ke kind of bahut close partner bhi hai. So he do a lot of tutorial videos for Teespring as well. Previously bhi jo official videos banni thi training ki, I think for India, Shloka did it. And that's the reason Shloka has a like a pure India ki all together audience ke liye he creates a lot of videos. So uski wajah se he use a lot of, you know, English for his channel. और इस वजह से अभी उनकी tone भी English में है, तो मैं उसे कोशिश करूँगा कि हिंदी में लेके आएं, because ये channel जो है ये totally हिंदी में है, तो maybe शायद हमारी मातृभाषा हमारी मातृभाषा ये कि मैंने जो interviews किया अभी तक वो mostly सब English में है, तो English में आया है, तो probably videos के लिए मैं English में ज़्यादा comfortable हूँ, but it's like मेरी लेकिन हम निकलवा लेंगे, हम कोई नहीं, हम will make sure कि Shloka के साथ हम जो भी बात करें वो मातृभाषा में ज्यादा से ज्यादा हो. हाँ, ऑब्वियसली हम सीपीसी सीटीआर की बात करेंगे तो उसे हिंदी में नहीं बोल सकते, वो हिंदी में मुश्किल हो जाएगा. बट यस, तो श्लोका को जब मैं मिला था, आई थिंक हम 2016 में सबसे पहले हमारा ऑनलाइन प्रोडक्शन हुआ था, और उसके बाद 2017 में हम पर्सनली आई गेस मिले थे, एक इवेंट थी उसके दौरान हम मिले थे आई गेस, राइट श्लोका? राइट निक, आई थिंक दिल्ली में पियोनियर का इवेंट था. हाँ, वहाँ पे मिले थे, वहाँ पे हमारा टॉक भी था Teespring के साथ. Right. के साथ में टॉक देने के लिए. Exactly. तो Teespring में एक्चुअली श्लोका जो है वो बहुत अर्ली, मतलब अर्ली मूवर्स थे. दे आर वन ऑफ दोस गाइज जो इंडिया से क्या, मतलब ऑल ओवर द वर्ल्ड जो अर्ली मूवर्स थे Teespring के, उनमें से श्लोका एंड देयर इज वन मोर गाय, हिज नेम इज सुमित, राइट? सुमित. सो मैं दोनों बंदों को तब मिला था, और एक्चुअली मतलब मैं सही बताऊं प्रिंट ऑन डिमांड इंडस्ट्री के अंदर, इफ यू हैव टू आस्क मी, तो दे आर ओनली लाइक कपल ऑफ गाइज हु आर डूइंग गुड इन माय ओपिनियन, दोज हु आर इन कांटेक्ट विद मी. आई एम श्योर कि कई लोग होंगे छुपे रुस्तम बैठे होंगे, बट उनमें से दो बंदे थे जिनकी मेरे, मतलब मेरी नजर में हमेशा, इफ आई हैव टू आस्क समथिंग आई ऑलवेज गो टू श्लोका अबाउट कि भाई इस समय क्या कौन सा न्यू प्रोडक्ट है जो प्रिंट ऑन डिमांड इंडस्ट्री में चल सकता है. And recently, I know Shloka is doing a lot of jewelry items. तो हम जरूर जानेंगे कि हाँ किस तरीके के ज्वेलरी आइटम्स दिखते हैं और कुछ आइडियाज लेने की कोशिश करेंगे. But at the same time, अब जैसे श्लोका तुम्हें यार almost कितने साल हो गए हैं, 5 साल से ऊपर हो चुके हैं इस बिजनेस के अंदर, राइट? 5-6 साल कुछ हो चुके हैं. जैसे कि मैंने बताया, मैंने 2013 में स्टार्ट किया था, तो ये 7th year है. हाँ, 7th year है. तो 7 years में अगर मैं श्लोका तुमसे पूछूं, बिकॉज अभी इसमें ना हमारे साथ बहुत सारे न्यूबीज होंगे जो अभी शुरू करने वाले होंगे अपनी जर्नी, और सब लोगों के पास एक चीज तो, मतलब सब लोग यही पूछते हैं कि इज इट टू लेट, इज ड्रॉप शिपिंग डेड, इज दिस दैट, इज दैट डैड, ये सब कुछ मतलब चलता रहता है. मेरे ख्याल से हर साल ये क्वेश्चन जरूर आता है. 2019 में आता था ड्रॉप शिपिंग इज दैट, 2020 में अभी भी आता है ड्रॉप शिपिंग इज दैट, आई थिंक वो चलता रहेगा. What do you say about print-on-demand industry? As in, I'm not talking about dropshipping. I'm talking in like the print-on-demand industry. What do you say about that okay, in 2020? Okay. मैं हिंदी में आंसर देने की कोशिश करूँगा. जरूर. Come on. तो ये है कि जो print-on-demand industry है, ये industry भी it's an evolving industry. मतलब हमेशा नए प्रोडक्ट आते रहते हैं, तो ये क्वेश्चन मुझे भी बहुत आता है कि अभी क्या हम बहुत लेट हो गए हैं, हम नहीं कर सकते हैं इस चीज को. मतलब डेफिनेटली मैं पहले ऐड करना चाहूंगा कि ये मे बी 5 years पहले जैसा था, उससे ज्यादा चैलेंजिंग है अभी. बट जो भी मेहनत करने को तैयार है, क्लेवर वर्क करने को तैयार है, न्यूबी भी है, दे कैन डेफिनेटली डू इट, बिकॉज प्रोडक्ट्स नया आता है. अगर हम Teespring की भी बात कर लें, तो वहां पे टी शर्ट सेल करते हैं, लोग टी शर्ट हमेशा पहनेंगे, तो टी शर्ट इज समथिंग दैट इज नेवर गोइंग टू गो आउट ऑफ स्टाइल. तो लोग हमेशा टी शर्ट खरीदने वाले हैं. अगर अभी हम है इस बिजनेस में, मैं 10 लोगों को इम्प्लॉय कर रहा हूँ, मैं इसलिए वजह से कर पा रहा हूँ क्योंकि हम प्रॉफिट कर रहे हैं और हमारे पास हमारा सेल्स हो रहा है. अगर नहीं होता तो मेरी कंपनी बंद हो जाती. तो एक तो यही है कि ऑब्वियसली लोग सेल कर रहे हैं, देयर आर पीपल हु आर मेकिंग अ लॉट ऑफ मनी विद प्रिंट ऑन डिमांड राइट नाउ ऑल्सो, और अपॉर्चुनिटी है न्यूज़ के लिए भी वो कर सकते हैं, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया कि नए प्रोडक्ट हर समय आते रहते हैं. अगर नया प्रोडक्ट आ रहा है तो आप मार्केट में
आप उस कुछ नया प्रोडक्ट को ला रहे हो तो लोग आपसे खरीदेंगे, न्यूज फीड में उसको लोगों ने ज्यादा नहीं देखा होगा पहले, तो अपॉर्चुनिटी है, जस्ट दैट यू नीड टू बी स्मार्ट अबाउट इट, यू नीड टू बी क्लेवर अबाउट इट. अब जैसे नीचे की बात करूं, अगर कोई न्यू भी आता है और कोई बहुत ही सैचुरेटेड नीच में चला जाए तो पॉसिबल है कि उनका सक्सेस मिलने का चांसेस कम हो. तो वैसे कोई न्यू भी आता है मुझसे पूछता है मुझे स्टार्ट करना, मैं कैसे स्टार्ट करूं, तो मैं यही रिकमेंड करता हूं कि एक तो आप नए प्रोडक्ट को टारगेट करो जो कि ज्यादा सैचुरेटेड ना हो, दूसरा आप कोई ऐसे नीच में जाओ जो कि ज्यादा हार्ड हिट ना हुआ हो. जैसे कि प्रिंट ऑन डिमांड में मैं एग्जांपल दूं, अगर हम प्रोडक्ट कर रहे हैं तो से कोई ऐसा नीच जैसे कि नर्स नीच हो गया, वो बहुत ज्यादा सैचुरेटेड है. इट हैज ऑलरेडी बीन हिट हार्ड बाय पीओडी सेलर्स हु हैव बीन इन दिस बिजनेस फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम, तो वहां पे आपको सक्सेस मिलने के चांसेस कम होंगे. लेकिन आप कोई ऐसा नया नीच, आप कोई ऐसा नीच ट्राई करो जिसको जो कि बहुत हार्ड हिट ना किया गया हो, तो आपके सक्सेस के चांसेस होंगे. तो वही मैं बोल रहा हूँ कि इट इज डेफिनेटली पॉसिबल इन 2020 एंड यू जस्ट नीड टू बी स्मार्ट अबाउट इट एंड नीड टू पुट इन द वर्क. तो श्लोका, अब तो मैं दो क्वेश्चन पूछना चाहूंगा इससे रिलेटेड. अब तुमने बजट की बात भी करी और यहाँ पे तुमने नीशेस की बात भी करी, तो ड्रॉप शिपिंग के अंदर भी इट्स द सेम कॉन्सेप्ट एक्चुअली. कई लोग बोलते हैं कि प्रोडक्ट सैचुरेट हो गया, मैं हमेशा बोलता हूँ प्रोडक्ट सैचुरेट नहीं हुआ, बिकॉज ड्रॉप शिपिंग में काइंड ऑफ हम फिजिकल प्रोडक्ट्स एकदम टोटली डिफरेंट काइंड ऑफ प्रोडक्ट्स चूज करते हैं, तो हम उसमें एंगल चेंज कर सकते हैं मार्केटिंग का. तो लेकिन मेरा क्वेश्चन एक्चुअली तुमसे ये है कि सबसे पहले अगर कोई न्यूबी स्टार्ट कर रहा है, एकदम टोटल न्यूबी है, तो एज पर योर एक्सपीरियंस एंड और क्या एक रियलिस्टिक बजट मान के चले, बिकॉज ये सबसे कॉमन क्वेश्चन है कि कितना बजट लेके शुरू करना चाहिए. और दूसरा क्वेश्चन ये है कि अगर उसे कोई कोई सजेशन देना चाहो कोई नीश के बारे में, एक दो तीन या चार या पांच टॉप नीशेस जिसके बारे में दे कैन गेट सम ट्रैक्शन, आई एम नॉट सेइंग कि उन्हें विनिंग प्रोडक्ट मिल जाएगा, बट जस्ट टू गिव इट देम एन आइडिया. जैसे मैं अपने हमेशा ड्रॉप शिपिंग में लोगों को बोलता हूँ गो फॉर एवरग्रीन नीशेस लाइक ब्यूटी, बेबी प्रोडक्ट्स, बिकॉज दैट गोना बी देयर फॉर एवर. जब तक ह्यूमन रेस है तब तक ये चीजें चलेंगी. तो उन केसेस में व्हाट यू से लाइक द बजट एज वेल एज थ्री और फाइव नीच आइडियाज विच यू थिंक कि 2020 में बहुत सही रहेंगे लोगों के लिए. तो बजट का क्या है, मतलब जैसा मैंने बोला कि मे बी इट वाज अ लिटिल इजियर 5 इयर्स अगो. अभी के समय में कोई स्टार्ट कर रहा है तो रियलिस्टिकली आई वुड से यू'ड बी मच बेटर अगर आपके पास $1,000 हो, मतलब अगर हम इंडियन रुपीज में बोले तो 70,000 रुपीज, बिकॉज आप इनिशियली जब स्टार्ट करोगे तो बहुत लर्निंग होता है. तो ऐसा नहीं है कि आप पहला कैंपेन लॉन्च करोगे और आपको विनिंग कैंपेन मिल जाएगा, तो आपको टेस्टिंग करनी पड़ेगी, आप उससे लर्न करोगे कहाँ पे मैं गलत हो रहा हूँ, क्या सही कर सकता हूँ. तो मैं बोलूंगा कि $1,000 इज अ गुड स्टार्टिंग पॉइंट. अगर आपके पास $1,000 है तो आप डेफिनेटली अपने चांसेस बढ़ा रहे हो. अगर आप टाइट हो तो मे बी आपसे आप $500 से भी स्टार्ट कर सकते हो, बट आई थिंक $500 इज अ मस्ट टू स्टार्ट इन टुडेस टाइम. अगर आप पेड एडवर्टाइजिंग करने वाले हो तो आपके पास अगर कोई ऑर्गेनिक चैनल है तो वो दूसरी बात है, और मतलब थोड़ा शो होगा तो आप वैसे कर सकते हो, बट पेड एडवर्टाइजिंग से डेफिनेटली $500 इज अ मिनिमम. एंड प्रेफरेबली अगर आपके पास $1,000 है देन यू डेफिनेटली गिव योरसेल्फ अ वेरी गुड चांस ऑफ सक्सेस. दूसरा आपका सवाल था कि आप नीचे के बारे में पूछ रहे थे, तो मैं न्यूबीज को हमेशा ये सजेस्ट करता हूँ कि जैसे कि मैं आपको थोड़ा ब्रॉड कैटेगरीज बताता हूँ जिसमें कि आप जा करके ड्रिल डाउन करके आप और भी ज्यादा निशियल एक्सप्लोर कर सकते हो. तो एक मैं हमेशा ये सजेस्ट करता हूँ कि आप जब प्रिंट ऑन डिमांड कर रहे हो तो आप जॉब निशियल से स्टार्ट कर सकते हो. अब जॉब निशियल क्या, जैसे मैंने बोला कि नर्स निश है वो बहुत सैचुरेटेड है, तो इट्स नॉट ए गुड आइडिया टू गो डायरेक्टली आफ्टर द नर्सिंग. उसमें आप क्या कर सकते हो, आप उसमें सेग्रीगेट कर सकते हो, जैसे कि नर्स में इमरजेंसी नर्स हो गई, पेडियाट्रिक नर्स हो गई, न्यूनेटल नर्स हो गई. तो वही बोल रहा हूँ कि आप एक बड़े नीच को पकड़ो और उसको ड्रिल डाउन करो, और उसके बाद इसमें फायदा क्या है कि उसमें जो छोटे नीचेज हैं उसको बड़े प्लेयर्स पकड़ के नहीं बैठे हैं, तो उसमें स्कोप ज्यादा है, वो कम सैचुरेटेड है. तो आप जब स्टार्ट कर रहे हो तो आपकी लर्निंग भी बेटर होगी और चांसेस है कि आप उसको कुछ सक्सेस भी मिलेगा. हाँ, ये उसमें है कि आप उसमें ज्यादा स्केल नहीं कर पाओगे, लेकिन जब आप स्टार्ट कर रहे हो तो आपका आपका पर्पज स्केलिंग नहीं है, आपका पर्पज है कि आप कितने ज्यादा लर्न कर सको. आप एक बार सक्सेसफुल हो गए और यू आर एबल टू रिकूप योर मनी, आपका पैसा वापस आ जाए, आप कुछ प्रॉफिट कमा लो, तो आपके पास एक्स्ट्रा पैसा, फिर आप जाकर के अपने लर्निंग को इम्प्लीमेंट करके बड़े निशे में जा सकते हो. तो ये मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप कोई नॉलेज
कोई जॉब पकड़ो, ब्रॉड कैटेगरी जॉब पकड़ो और उसमें ड्रिल डाउन करो. वैसे ही अगर मैं दूसरे जॉब का एग्जांपल लेता हूँ, जैसे कि यूएस मार्केट में, जैसे हम नहीं कर सकते इंडिया में ये जॉब मार्केट को टारगेट करें और वो लोग शर्ट्स खरीदे, राइट. बट इन यूएस एवरीबॉडी इज पैशनेट अबाउट देयर जॉब. सो ब्लू कलर जॉब में जो होते हैं वो लोग भी टी शर्ट खरीदते हैं, वो लोग भी प्रोडक्ट खरीदते हैं. तो जैसे मैं नर्स का एग्जांपल दिया, वैसे आप मैकेनिक निश को पकड़ सकते हो. फिर उसमें भी मैं बोलूंगा डायरेक्टली आप उसको ना टारगेट करके आप ड्रिल डाउन करें. आप एयरक्राफ्ट मैकेनिक को टारगेट कर सकते हो, आप डीजल मैकेनिक को टारगेट कर सकते हो, आप ट्रक मैकेनिक को टारगेट कर सकते हो. बहुत ज्यादा ऑडियंस नहीं होगा, पर देयर इज अ चांस कि आप 50,000 टू 1,00,000 ऑडियंस को टारगेट कर सकते हो उसमें, जो कि उतना ज्यादा सैचुरेटेड नहीं है. आप कुछ नया आइडिया इंप्लीमेंट करोगे तो आपके सक्सेस चांसेस बढ़ेंगे. दूसरा एक और मैं टारगेट सजेस्ट करता हूँ न्यूबी को स्टार्ट करना, कि आप कुछ एनिमल नीचे ले सकते हो, जैसे कि बटरफ्लाई हो गया या ड्रैगन फ्लाई हो गया या वॉल्फ नीच हो गया. तो कोई भी न्यूबी हो तो मैं ऐसा सजेस्ट करता हूँ कि आप या तो जॉब नीचे स्टार्ट करो जिसमें कि आप कोई ब्रॉड नीच को पकड़ के उसमें ड्रिल डाउन करो, या तो फिर और कुछ उसमें कुछ एनिमल नीच को पकड़ो और उस पर जो पैशनेट है उनको टारगेट करो. दूसरा हो सकता है आप डॉग ब्रीड्स को ले सकते हो, जैसे कि डॉग आपके ब्रॉड नीच हो गया, डॉग बॉम या डॉग डैड आप टारगेट करोगे तो आप बहुत ज्यादा कॉम्पीट कर रहे हो बिग प्लेयर्स के साथ, फिर आपका चांसेस ऑफ सक्सेस कम हो जाता है. लेकिन आप डॉग ब्रीड को टारगेट करो, जैसे कि जर्मन शेफर्ड मॉम हो गई या यॉर्की हो गया या बुलडॉग हो गया. तो मैं हमेशा यही सजेस्ट करता हूँ कि आप ड्रिल डाउन करो और छोटे नीचे के साथ स्टार्ट करो, ताकि आपको एक्सपीरियंस हो सके और आप पैसे कम लूज करो, क्योंकि आप उसमें जब करोगे तो आपके सक्सेस के चांसेस ज्यादा है. आप जब मेबी $10 स्पेंड करो एडवर्टाइजिंग में तो देयर इज गुड चांस कि आपने $10 वापस कर लो. अगर आप अच्छा आइडिया इंप्लीमेंट करो तो ऐसा भी हो सकता है कि आप शुरुआत में $10 स्पेंड करो और $20 वापस आ जाए, जो कि अगर आप बहुत ज्यादा बड़े नीचे स्टार्ट करते हो तो होने के चांसेस काफी कम हो जाते हैं. Exactly. ये एक्चुअली मैंने ये चीज, मैं जब भी श्लोका से बात करता हूँ तो श्लोका ने मुझे ये एग्जाम्पल्स पहले भी दिए हुए हैं. इनमें से कई एग्जाम्पल, दो चार नई चीजें थी, जैसे कि एनिमल के अंदर जो ड्रैगन फ्लाई, बटरफ्लाई, मैंने इनके बारे में कभी सोचा भी नहीं था कि लोग इससे इसके लिए भी पैशनेट होंगे. बट अगर हम देखा जाए तो आप सरप्राइज हो जाएंगे. मतलब यूएस जो मार्केट है वो कम्प्लीटली डिफरेंट है इंडियन मार्केट से. तो एग्जैक्टली मतलब हम लोग इतने ज्यादा पैशनेट नहीं, डिफाइंड स्पेशलाइज्ड नीशेस है, बट आप जो बहुत ही स्पेशलाइज्ड नीशेस है, बट इस नीशेस में जो लोग हैं बहुत ज्यादा पैशनेट है इस नीशेस को लेकर के. एग्जैक्टली मे बी वो लोग शायद मिलियंस में ना हो लेकिन थाउजेंड्स में भी होंगे, अगर मान लो 100,000 और समथिंग लाइक दैट, 1,00,000-2,00,000. But they are super duper passionate and they are not gonna get those items. Let's suppose someone is selling a hoodie. और हुडी अगर कोई बटरफ्लाई की बेच रहा है, उन्हें कौन और कितने लोग होंगे जो बटरफ्लाई की टी शर्ट बेच रहे होंगे. तो काइंड ऑफ आपका जहाँ पे कॉम्पिटिशन बहुत कम हो गया. अब हमारे पास बजट भी आ गया है कि मिनिमम टू मिनिमम भी आप $500 खर्चोगे और आइडियल बजट है $1,000 आप लेके चलो. एक बहुत अच्छी पॉइंट, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि ऐसा भी चांसेस है कि आप फर्स्ट $100 में सक्सेस फाइंड कर लो, पर उसके चांसेस बहुत कम है. मे बी 10-20% लोग होंगे. अगर आपको श्योर श्योर सक्सेस चाहिए, आप मान के चल रहे हो कि मैं हार्डवर्क करूंगा और आई पुट इन ऑल द एफर्ट, तो मैं बोल रहा हूँ कि अगर आपके पास $1,000 है तो आपके सक्सेस चांसेस बहुत ही ज्यादा है, ये मैं बोल रहा हूँ. और हाँ गाइज, ऐसा भी हो सकता है कि चाहे आप $1,000 खर्च लो उसके बाद भी आपका कोई प्रॉफिट ना बने. सो जस्ट टू बी श्योर कि बाद में कई लोग आ जाए बोले कि इनमें को श्लोका ने बोला था $1,000 खर्चने के बाद डिस्क्लेमर लगाना जरूरी है. वो गारंटी तो एक्चुअली ना श्लोका ना मैं कोई नहीं दे सकता. बिकॉज मैंने अभी रिसेंटली एग्जांपल शेयर किया था सब लोगों के साथ कि आई वेंट टू लाइक नेगेटिव $13,000, पता नहीं 15,000 तक चले गए थे और हमें उस नीश के अंदर अपना विनिंग प्रोडक्ट नहीं मिल पा रहा था. बट दैट वॉज आर बेसिकली ट्रायल ऑन इट, बिकॉज हमें मालूम था कि अगर if we break into that niche we can make millions. So $15,000 versus millions is a safer bet, as like it depends on ki how much experience you have and how much big bet you can play. Exactly. And how much you are willing to spend before you get profitable. Exactly. But newbies mein kabhi aisa hota hai ki matlab they may not be able to spend that much. So bhai hum ye baat kar sakte hain ki hum kaise unke success ka chance zyada se zyada badha sakte hain. Isliye maine niche ka bhi example dekar ke isko illustrate karne ki koshish kara hai. To एक सबसे पहले ना, मतलब ये चीज एक्चुअली मैंने वीडियो की शुरुआत में करनी थी लेकिन अभी हम कर लेते हैं. तो श्लोका से थोड़ा, बिकॉज हमारी जो सब लोग हमारे साथ जुड़े हैं और जिस इंडस्ट्री में हमें, दे लाइक नंबर्स, दे ऑलवेज लाइक नंबर्स, कि
कि कितना नंबर हो चुका है, कितना कर चुका है. काइंड ऑफ बोले तो ये थोड़ा सैड भी है, लेकिन इट्स फाइन बिकॉज दिस इज व्हाट इट इज, दिस इज द बिजनेस. तो लोगों को क्रेडिबिलिटी कई बार बताने के लिए नंबर्स शो करने पड़ते हैं. नथिंग लाइक वी बोथ नो दिस, दिस इज हाउ दिस इंडस्ट्री वर्क्स, इंटरनेट मार्केटिंग इंडस्ट्री वर्क्स. तो श्लोका डिड मोर देन लाइक मोर देन $1 million इन लाइक इन अ लॉट ऑफ प्लेटफॉर्म्स. बट उसमें से हम कुछ देखना चाहते हैं कि क्या पॉसिबिलिटी है, टीस्प्रिंग में क्या पॉसिबिलिटी थी या दूसरे प्लेटफॉर्म में क्या पॉसिबिलिटी थी. तो देखते हैं श्लोका है समथिंग फॉर अस, अ सरप्राइज फॉर अस. तो ये मैं वीडियो की शुरुआत में डालूंगा पहले तो इस पार्ट को, बट लेट्स सी कि व्हाट श्लोका हैज फॉर अस. सो लेट्स सी. तो जैसा आपने बोला, मैं भी अपने तरफ से क्लैरिफाई कर दूं कि मतलब मैं भी ऐसा करना नहीं चाह रहा था, बट आप बोल रहे हो कि लोग से मोटिवेट होते हैं, तो दैट इज माय फुल पर्पस ऑफ डूइंग इट. अगर लोग मोटिवेट होते हैं तो ठीक है, हम ये कर सकते हैं. और वही मैं प्लेटफॉर्म का अपने स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ. मैं मल्टीपल प्लेटफॉर्म यूज करता हूँ जैसा कि निक ने बताया, तो 5 से ज्यादा प्लेटफॉर्म यूज करता हूँ. बट टीस्प्रिंग के साथ मैंने शुरुआत की थी. टीस्प्रिंग पे भी मेरा मल्टीपल अकाउंट्स है, तो मैं अपने एक अकाउंट का उसमें स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ जो ऑल टाइम सेल है, आई थिंक कुछ 1.4 million के अराउंड है. लेट मी ट्राई टू शेयर माय स्क्रीन. इट्स ऑन द स्क्रीन इटसेल्फ, वहां पे एक ऑप्शन होगा शेयर स्क्रीन का. हाँ, मैं तो वही कर रहा हूँ. अभी ये इसमें ऐसा आ रहा है, zoom will not be able to record the content of your screen until it is quit. Okay. Oh my god. So I think पहले इसको परमिशन देना पड़ता है, उसके बाद वीडियो में हम कर सकते थे. तो अभी ये ऐसा स्क्रीनशॉट आ रहा है मेरे को, ये आ रहा है नोटिफिकेशन, zoom will not be able to. Okay, okay. Let me do it. I think now you should be able to do it. Try it now. Okay. Let me try. Can you see my screen? Yeah. Okay. So I think Teespring open here. Can you see the Teespring? Yeah. Shloka, I can see it. So I'm not sure ये समय record हो रहा नहीं हो रहा guys, but अगर नहीं भी हो रहा होगा तो what I will do is कि I will take a screenshot from Shloka. But this is I'll just refresh it for you guys. I'll just refresh okay, it for perfect. Because yeah. एक लाख से ऊपर आइटम सोल्ड हो चुके हैं. सो 1.4 million राइट नहीं, और श्लोका सारे टैक्स पे करते हैं, तो अब कोई उसको करना. श्लोका इज वेरी वेरी लाइक फर्म विद हिज टैक्सेस. आई डू ऑल द कंप्लायंसेस यार, नो हैंकी पैंकी स्टफ. परफेक्ट श्लोका, थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग दिस. आई थिंक यू आर आल्सो डूइंग समथिंग ऑन अनदर प्लेटफॉर्म राइट, शाइन ऑन एंड अदर्स. या तो शाइन ऑन का क्या सीन है कि शाइन ऑन ने रिसेंटली प्लेटफॉर्म रिलीज किया. शाइन ऑन पे भी मैं उनके शॉपिफाई के थ्रू भी सेल करता हूँ, तो हमारा Shopify अकाउंट भी है. बट रिसेंटली उन्होंने प्लेटफॉर्म रिलीज किया अपना December 2019 में. तो वहां भी मैं 3 months से हम लोग सेल कर रहे हैं, और ये है लास्ट 3 months का शाइन ऑन का डेटा. तो ये रहा शाइन ऑन का डेटा. 2 lakh से ऊपर का प्रॉफिट है, विच इज गाइज 6 figures फॉर एवरीवन. सो दिस इज अ प्रूफ गाइज कि शाइन ऑन प्लेटफॉर्म जहां पे ज्वेलरी है, और टीस्प्रिंग प्लेटफॉर्म जिसके पास मल्टीपल प्रिंट ऑन डिमांड है प्रोडक्ट्स हैं, और इंडिया में रह के भी यू कैन स्टार्ट डूइंग इट. इट विल टेक टाइम, देयर इज नो शॉर्टकट्स. एज यू कैन सी द गाय हु इज शेयरिंग दीज नंबर्स इज डूइंग इट फॉर मोर देन 7 years नाउ. तो ये और लाइक मैंने अभी रिसेंटली जब नंबर्स अपने शेयर किए थे सबके साथ अबाउट शेयरिंग लाइक $30,000 इन वन डे, $20,000 इन वन डे, तो इट्स जस्ट बिकॉज की वी हैव बीन डूइंग इट फॉर अ लॉन्ग टाइम. इट्स नॉट बिकॉज की हम कल आए और आज हमारे बाय द वे वी वर डूइंग दोस नंबर्स इन December 2019 ड्यूरिंग क्रिसमस. ऑसम. सो दिस इज व्हाट्स पॉसिबल गाइस, दिस इज व्हाट्स पॉसिबल. सो अब हम वापस जाते हैं अपनी टॉक पे.
I think you can stop sharing it now. Yeah. Perfect. I just clicked on stop share. Yeah. So Shloka, before we move on, I also wanted to add that these numbers have been possible only because I also have an awesome team. It's not that just me. Yes, ye mera actually question tha ki this how it is possible. People must say ye number is not possible by one person. And so, jaise ki maine bola ki hum log सो श्लोका टीम की बात हो रही है और टीम आई थिंक सबसे ज्यादा अंडररेटेड चीज है जो लोग सोचते नहीं है कि एक्चुअली जो स्केलेबिलिटी आती है वो सिर्फ फ्रंट एंड से नहीं आती वो टीम से आती है इट्स ऑल अबाउट क्रिएटिंग अ मशीन एंड फॉर दैट मशीन यू नीड अ टीम तो अगर प्रिंट ऑन डिमांड इंडस्ट्री की बात करें और सपोज समवन इज डूइंग गुड तो सबसे पहले उसे अपना कौन सा एक टीम मेंबर ऐड करना चाहिए Or what you think is an ideal team size for doing six figures and seven figures in print on demand? Because ये ना मुझे मालूम है ये topic ना कोई discuss नहीं करेगा because ये numbers से related नहीं है लेकिन ये सबसे ज़्यादा important चीज़ है you know it I know it and all those guys who are like doing big numbers they know it कि सबसे important जो है और सबसे ज़्यादा non fancy जो चीज़ है वो team है तो आपने दो बातें कही एक सिक्स फिगर्स और एक सेवन फिगर्स राइट तो सबसे पहले तो आपको डिजाइनर चाहिए राइट आप स्टार्ट कर रहे हो इनफैक्ट कोई न्यूबी है तो अगर मैं तो ये सजेस्ट करता हूँ कि आप ज्यादा से ज्यादा बजट टेस्टिंग के लिए रखें अगर इफ यू आर एन ओके डिजाइनर ऑब्वियसली अगर आपसे बिल्कुल नहीं होता तो आप डिजाइन करके बनाओगे तो आप पैसा वेस्ट करोगे लेकिन अगर इफ यू आर एबल टू डू डिजाइन तो इनिशियली तो मैं ये स्टार्ट रिकमेंड करता हूँ न्यूबी को वंस यू हैव सम मनी आपने कुछ प्रॉफिट कमा लिया आप किसी कुछ एक्सपीरियंस गेन कर लिया है सबसे पहले तो आपको डिजाइनर चाहिए बिकॉज दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन प्रिंट ऑन डिमांड आप डिजाइन अपलोड कर रहे हो एंड विद डिजाइन यू आर डूइंग ऑल द मैजिक राइट तो और जो चीजें हैं वो आप खुद से कर सकते हो आप रिसर्च खुद से कर सकते हो और चीजें खुद से कर सकते हो बट अगर आप डिजाइन में आप प्रोफिशिएंट नहीं हो तो यू डेफिनेटली नीड डिजाइनर तो फर्स्ट इज डेफिनेटली डिजाइनर एंड आई थिंक सिक्स फिगर्स की बात कही आपने तो यू कैन रीच देयर विद योर डिजाइनर यू कैन हैव अ डिजाइनर एंड द अदर थिंग्स दैट आर देयर यू कैन टेक केयर ऑफ दोस थिंग्स आप वहां रीच कर सकते हो अब सेवन फिगर रीच करने की बात होती है तो देन यू डेफिनेटली नीड योर टीम which has other people also जैसे कि मेरे टीम को मैं आपको एग्जाम्पल दू तो मेरे टीम में रिसर्च के लिए दो लोग हैं तो वो पहले रिसर्च करते हैं मार्केट में ट्रेंड क्या कर रहा है क्या सेल हो रहा है अभी इस चीज के ऊपर उसके बाद आपको चाहिए somebody who can write content copywriter चाहिए आपको उसके बाद तो वो जो रिसर्च वाले बंदे होते हैं वो रिसर्च प्रोवाइड करते हैं हमारे कॉपीराइटिंग टीम को और उसके बेसिस पे वो नया कंटेंट क्रिएट करते हैं जो नीचेस है कि उसमें हम क्या कंटेंट करना चाहते हैं क्या डिजाइन करना चाहते हैं मतलब कंटेंट क्रिएट करते हैं आइडिएट करते हैं और उसके बाद ये कॉपीराइटर कंटेंट को रेडी करने के बाद डिजाइनर को प्रोवाइड करते हैं उसके बाद जो हमारे डिजाइनर्स होते हैं उसके बेसिस पे डिजाइन करते हैं और फिर ये कैंपेन्स लॉन्च होते हैं और उसके बाद अगर आप उस लेवल पे पहुंच गए तो आप मीडिया पर भी रख सकते हो जैसे कि मेरे में है कि स्केलिंग मैं करता हूँ मतलब मेरे टीम वाले हैं जो कि एड्स क्रिएट करते हैं बट स्केलिंग मैं करता हूँ तो वही यहाँ पे तीन चार चीजें हैं आपको रिसर्च के लिए पर्सन चाहिए कंटेंट के लिए पर्सन चाहिए डिजाइन के लिए पर्सन चाहिए और एड के लिए वो आप मोस्टली आप खुद ही करोगे आप उस लेवल पे पहुंच गए सेवन फिगर पे तो यू कैन ऑल्सो गेट अ मीडिया पर फॉर योरसेल्फ Perfect. So currently you have a team of how many people, Shloka? So there are 8 people and then main hoon, so 9 people who are working on this business. And you have your own office, right? Yeah, I have my own office. Perfect. So guys, just imagine 7 to 8 people doing 7 figures. 7 people doing 7 figures. Let's say this. 7 people doing 7 figures. Thoda zyada attractive lagega. बट यस तो मतलब यार जस्ट इमेजिन की क्या पॉसिबिलिटी है आज के टाइम पे कि 7 बंदों के टीम अगर हिंदी में बोले तो करोड़ों का बिजनेस हो रहा है तो ये पॉसिबिलिटी है जस्ट बिकॉज ऑफ इंटरनेट जस्ट बिकॉज ऑफ कि यूजिंग अ प्लेटफॉर्म यूजिंग अ सिस्टम अब यूजिंग अ प्लेटफॉर्म का मतलब ये हो रहा है कि जैसे श्लोका इज यूजिंग टीस्प्रिंग और कई लोग ना एक्चुअली सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरे ख्याल से जो ई कॉमर्स में लोगों को आ रही है ना वो बोलते हैं कि हमारे पास ना पेपाल नहीं है या हमारे पास पेपाल है तो हमें पेपाल सेटअप नहीं करना आता हमारे पास स्ट्राइप नहीं है हमारे पास शॉपिफाई पेमेंट्स नहीं है जो कि श्लोका नोज कि इट्स वन ऑफ द बिगेस्ट पेन पॉइंट फॉर स्पेशली फॉर गाइस हु आर डूइंग इट फ्रॉम इंडिया बांग्लादेश पाकिस्तान इन कंट्रीज से
क्योंकि तो उसका मैं आपको बता दूं कि आपने जैसे बोला इट इज वन ऑफ द रीजंस व्हाई वी आर यूजिंग प्लेटफॉर्म, मतलब मैं शॉपिफाई भी करता हूं, बट इतने साल लगे तो जाकर के मैंने वो कनेक्शन बना पाया कि मैं शॉपिफाई स्टोर सेटअप कर सकूं, राइट। बट जो न्यू स्टार्ट कर रहे हैं अभी, आपको शॉपिफाई की जरूरत नहीं है। अगर आप प्रिंट ऑन डिमांड कर रहे हो तो इतने सारे प्लेटफॉर्म है कि आप कोई भी प्रोडक्ट आप देख रहे हो तो मोस्ट प्रोबेबली देयर इज अ प्रिंट ऑन डिमांड प्लेटफॉर्म विच विल अलाउ यू टू सेल दैट। एंड आपके लिए व्हेन आप जब स्टार्ट कर रहे हो तो आपके लिए प्लेटफॉर्म ही सही है, क्योंकि यू डोंट वांट द हैसल ऑफ कस्टमर सर्विस एंड ऑल दैट। आपका पूरा फोकस सेलिंग के ऊपर ही होना चाहिए कि हाउ कैन आई मेक मोर देन व्हाट आई एम स्पेंडिंग ऑन फेसबुक एडवर्टाइजिंग, राइट। सो फॉर एनी न्यू आई डेफिनेटली सजेस्ट दैट प्लेटफॉर्म ही सही है। और मेबी 5-6 ईयर पहले उतने प्लेटफॉर्म्स नहीं थे और आप न्यू प्रोडक्ट्स आप चाहते थे तो आप नहीं कर सकते थे, बट अभी जैसे कि आपके पास ये एडवांटेज है, आपके पास चैलेंज है कि ज्यादा सैचुरेशन आ गया मार्केट में, तो आपके पास ये एडवांटेज भी है कि ज्यादा प्लेटफॉर्म्स है जहाँ पे ज्यादा प्रोडक्ट्स अवेलेबल है जिसको आप एक्सप्लोर कर सकते हो और सेल कर सकते हो। So, श्लोका, हमने बजट की बात करी, हमने थोड़ा नीश की बात कर ली कि कौन कौन सी नीशेस के अंदर जा सकते हैं, हमने पॉसिबिलिटी भी चेक कर ली कि क्या पॉसिबल है प्रिंट ऑन डिमांड इंडस्ट्री के अंदर। तो अगर मैं ये पूछूं कि 2020 के लिए कौन से प्रोडक्ट्स आपके हिसाब से ठीक हैं फॉर प्रिंट ऑन डिमांड इंडस्ट्री, तो व्हाट यू विल से कि किन प्रोडक्ट्स, कौन सा ट्रेंड यू सी कि इज गोना बी अ गुड ट्रेंड फॉर 2020, और व्हाट यू हैव सीन सो फार इन लाइक 3 months, और ये लाइक द फोर्थ मंथ इज गोइंग ऑन ऑफ 2020, तो 3 महीने में व्हाट यू सी, व्हाट्स कमिंग, व्हाट्स हॉट। तो एक तो पहला बता दूं कि टी शर्ट इज एन एवरग्रीन प्रोडक्ट, इट्स लाइक ब्रेड एंड बटर प्रोडक्ट फॉर अस, जो कि हम वी कीप सेलिंग ईयर राउंड, मतलब हम पूरे साल उसको बेचते रहते हैं, एंड इट्स एन एवरग्रीन प्रोडक्ट विच इज नेवर गोइंग आउट ऑफ। अगर हमारे पास कुछ सक्सेसफुल आइडिया है, कुछ कंटेंट है, हम डेफिनेटली सोचते हैं कि हाउ कैन वी इम्प्लीमेंट इट ऑन अ टी शर्ट। सो आई जस्ट वांटेड टू मेंशन दैट फर्स्ट। उसके बाद ऑब्वियसली न्यू प्रोडक्ट्स पे फोकस करना चाहिए, जो कि रिसेंटली आया हो मार्केट में, मैंने शुरुआत में बोला। तो अभी ट्रेंड में है ऑल ओवर प्रिंट प्रोडक्ट्स, जो कि मे बी 2 years पहले अवेलेबल नहीं था इतना, जो कि अभी हो गया है। जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, ऑल ओवर प्रिंट टम्बलर्स रिसेंटली आए हैं प्रिंट ऑन डिमांड इंडस्ट्री में, विच रियली हॉट। आई मेरे बंदे जो हैं रिसर्च में वो शेयर करते हैं, तो आई कैन सी हमारा जो स्लैक ग्रुप है वो फुल रहता है और ये प्रोडक्ट से। तो दैट इज वन प्रोडक्ट, मार्जिन इज ऑल्सो गुड एंड अभी लोग अच्छा प्रॉफिट कमा रहे हैं। ब्लैंकेट्स हो गया, दूसरा जैसे कि मैंने अभी बताया भी कि ज्वेलरी समथिंग जहाँ पे हमारा मेजर फोकस रहता है, तो हम शाइन ऑन भी यूज करते हैं, गियर बबल भी यूज करते हैं। तो एक तो ये भी होता है कि आप प्रोडक्ट जो बेच रहे हो वो सीजन टू सीजन डिपेंड करता है। जैसे कि क्रिसमस आ रहा है तो हम ज्यादा गिफ्ट बेस्ड प्रोडक्ट पर फोकस करेंगे, तो उस समय ज्वेलरी ही हॉट प्रोडक्ट रहता है, राइट। अभी जैसे मदर्स डे आने वाला है तो अगेन फिर से ज्वेलरी हॉट प्रोडक्ट हो जाएगा, क्योंकि पीपल विल गिफ्ट ज्वेलरी टू देयर मॉम, राइट। तो अभी शाइन ऑन ने रिलीज किया है मैसेज कार्ड ऑन ज्वेलरी, लाइक 3D ज्वेलरी रहेगा और उसके पीछे मैसेज कार्ड रहेगा, दैट इज समथिंग दैट वी आर सीइंग गुड सक्सेस। तो भाई अगर प्रोडक्ट की बात करूँ तो मैंने आपको टम्बलर बताया, ब्लैंकेट्स बताया, शाइन ऑन के जो नॉर्मल नेकलेसेस हैं, हार्ट शेप नेकलेसेस जो सब्लिमेशन प्रिंट होते हैं, हार्ट शेप नेकलेसेस, राउंड नेकलेसेस, ये प्रोडक्ट्स गियर बबल पे भी अवेलेबल है, सो वी आर यूजिंग बोथ द प्लेटफॉर्म्स। बट दीज आर हॉट सेलर्स, स्पेशली जब कोई गिफ्ट गिविंग सीजन आता है, जैसे कि मदर्स डे हो गया या क्रिसमस हो गया। So, Mother's Day के लिए, जो Mother's Day is almost around the corner right now, so is it already started to pick up for you? Means yeah, we have already, obviously we have already started testing the designs and हम success भी देख रहे हैं। Unfortunately इस बार कोरोना वायरस के वजह से market is a little slow, but there's still a lot of time, अभी एक महीने ज्यादा बचा हुआ है Mother's Day के लिए। So we have started testing and we are seeing success, but it's a little slower than last year. But I'm sure that things will pick up because लोग अभी भी खरीद रहे हैं। Right. So अब तक हम budget, product, niche इन सब चीज की बात कर चुके हैं। So let's talk about marketing. So Shloka, what's your primary source or sales channel of like marketing channel? Which platform you're using?
and like how you are using it. Okay. So advertising ke liye we are like totally dependent on Facebook ads, unfortunately, but that is what we are using for all our advertising. Ek advantage hamare paas ye hai ki since I have been in this business for so long, ab hamare paas कस्टमर बेस है जिसको हम ईमेल मार्केटिंग कर सकते हैं. तो अभी जैसे कि हमारे पास 3-4 लाख लोगों का ईमेल होगा जो कि हम विच हैव बीन बिल्ट ओवर द इयर्स 5 साल से सेल कर रहे हैं. तो एक तो वो है जो हमारे लिए यूजफुल है. उसके बाद हम एडवर्टाइजिंग के लिए तो मोस्टली फेसबुक ही यूज करते हैं, बट हमारे पास रिसोर्सेज है जो कि विच हेल्प्स अस लाइक फेसबुक पे भी हमारे पास फेसबुक पेजेस है जिसमें विच हैज अ लॉट ऑफ फॉलोअर्स. तो हमारे पास वहाँ पे ऑथोरिटी है, वी कैन गेट ऑर्गेनिक सेल्स, वी हैव लुक लाइक ऑडियंस एंड ऑल दैट. बट फॉर मार्केटिंग वाइज प्राइमरीली फेसबुक एड्स. Perfect. So, जैसे you're only using Facebook ads right now, तो सब लोग सोचते हैं, मतलब सबको पता है कि CBO is now going to be the primary, the only way how you're gonna be budgeting your ads now. तो what you like, have you been testing CBO अभी recently शुरू करा है या कुछ time से कर रहे हो? What kind of results you are getting from CBOs? Because बहुत से लोग होंगे जो क्वेश्चन पूछते हैं कि CBO यूज करें या नहीं करें, बिकॉज अभी ऑल टुगेदर वो चेंज नहीं आया, बट दैट इज कमिंग और इट्स गोना बी अ डिफॉल्ट ऑप्शन. तो व्हाट आर यू यूजिंग CBO? इफ यस, देन व्हाट हैज बीन योर एक्सपीरियंस सो फार विद CBO? So yeah, we have been using CBO and we have seen a good success with CBO in batches. So क्या उसका मतलब ये है कि मैंने CBO के साथ ये देखा है कि CBO में सक्सेस तब मिलता है जब आप का बजट हाई है. मतलब हम जब टेस्ट करते हैं तो हम CBO स्टार्ट नहीं करते हैं क्योंकि हम हर दिन वी आर टेस्टिंग लॉट ऑफ कैंपेन्स एंड हमारे टेस्टिंग बजट एक डिजाइन के लिए होता है $20 to $40. तो CBO डजंट गेट द टाइम टू ऑप्टिमाइज फॉर इट. तो CBO हम स्केलिंग के लिए यूज करते हैं मोस्टली. एंड CBO में मैंने ये देखा है कि व्हेनेवर द बजट इज हाई एंड यू गिव इट टाइम, इट वर्क्स मोस्ट ऑफ द टाइम इफ इट्स फिटिंग डिजाइन. तो मोस्टली हम स्केलिंग के लिए यूज करते हैं. मैंने देखा है कि CBO मोस्टली हम $200 to $300 के बजट के ऊपर कैंपेन रन कर रहे हैं तो CBO काम करता है. और मतलब आप CBO जब कर रहे हो तो डेफिनेटली ये भी इम्पोर्टेंट है कि आप टारगेटिंग डिफरेंट करो इन डिफरेंट एड सेट्स सो दैट इट गेट्स इट वर्क्स टू इट्स मैक्सिमम पोटेंशियल ताकि वो उस पर्टिकुलर एडसेट को बजट एलोकेट कर सके जो कि जिसके परफॉर्मेंस का चांस सबसे ज्यादा है. तो दूसरा मैंने एक चीज ये नोटिस किया है कि CBO अगेन जब कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स होता है जैसे कि हमारे जो बिगेस्ट सेलिंग इवेंट ऑफ द ईयर है फर्स्ट के अराउंड, तो वो और बेटर काम करता है स्केलिंग के वक्त. तो अगेन आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू यूजिंग इट फॉर स्केलिंग ड्यूरिंग द अपकमिंग मदर्स डे रश. परफेक्ट. अच्छा श्लोका, जैसे तुमने बोला कि डिफरेंट सीजन्स होते हैं और इन सीजन्स के दौरान प्रिंट ऑन डिमांड इंडस्ट्री में बहुत अच्छे मतलब बहुत अच्छा स्कोप होता है, मदर्स डे इज देयर, क्रिसमस इज देयर, तो साल में एज पर यू एंड आई एम एक्चुअली क्यूरियस एज पर योर लास्ट 7 years एक्सपीरियंस, सबसे बेस्ट टाइम एज पर यू इन टर्म्स ऑफ रिवेन्यू कौन सा है? मतलब मुझे तो मालूम है कि मुझे लगता है मुझे मालूम है कि कौन सा है, बट स्टिल टू ऑल दोज व्यूअर्स, उन लोगों को जानना होगा कि प्रिंट ऑन डिमांड इंडस्ट्री का सबसे बेस्ट टाइम कौन सा है. Yeah, you are getting me to expose all my secrets. That's fine. But I'm happy to do it for you. Actually, है ना, अभी जनता देख रही है, अब प्रेशर बना हुआ है. That's fine. I'll always happy to help. So, अगर आप हम इतनी देर से बात कर रहे हैं, आपको हिंट मिल गया होगा कि बिगेस्ट सेलिंग सीजन ऑफ द ईयर क्या है, जो आपको भी मालूम है. Definitely nothing beats Christmas. Christmas is definitely something that we wait for whole year round. Yeah, actually Shloka ne bola tha jab maine I was talking about sharing those numbers $20,000-$30,000 a day, so he basically said it ki you are hitting those numbers and during Christmas.
राइट, तो मतलब हम इंटरनली बात करते हैं अपनी टीम में, तो हम ऐसी बातें करते हैं मजाक में, ये बोलते हैं कि यार साल में क्रिसमस दो बार आना चाहिए. So, nothing beats Christmas, definitely. Christmas hands down. Christmas hands down. But there are the other events also. Christmas है, उसके बाद in fact हमारा selling जो है पूरा events पे ही focus रहता है, because अगर आप ऐसे करके चलो तो आप planning better कर सकते हो, और जब events आए तो आप hard hit कर सकते हो उस चीज को. तो उसके बाद Valentine's Day हो गया, Mother's Day हो गया, Father's Day हो गया. You definitely need to plan in advance for these events, but agar aapki planning sahi hai, toh you can make a lot of money during this event. Perfect. So, Shloka, ab Mother's Day is coming. So, what's after Mother's Day? Father's Day comes just after Mother's Day. Hey, after that? After that, I think there is Veterans Day, there is Memorial Day. So, well, like I said, you are getting me to expose all my secrets. So basically, so guys, actually, करना आपने क्या? Google पे सिर्फ ये देखो, holiday calendar check करो, US can, you will get to know all those big days. जब you will see, people will like, you cannot even imagine how big can be, because I know कई लोगों के लिए most of the like generic hum bole to definitely Christmas is by far the best time, but it is again relative, because for someone it could be Mother's Day or it could be Father's Day, because Shloka has seen great numbers from their like from his friends, or humne dekhe hain float around hote hue ki Mother's Day pe bhi some guys do only and only big numbers on Mother's Day. Some guys only do big numbers on Father's Day, and they do it even more than what they are able to do it during Christmas. So, season is by far, I guess, and I have actually my brother tested this during Valentine's Day in India. So, I came to know what's the power of this season, ye festival season ki power. You never know ki how big you can hit. Because Valentine's Day mein we all know ki abhi matlab people were hitting very very big numbers, aur us waqt koi panic bhi nahi tha itna zyada, and people were buying like hot cakes, everything jo bhi gift item hai. So people kai logon ne kiye hai us samay, million, 2 million, 3 million, a lot of guys have done it. So Shloka, hum bahut si cheezon ke bare mein baat kar sakte hain, we can keep on talking about like a lot of stuff, लोगों की queries बहुत होंगी, लेकिन हमने बहुत सी चीजें एटलीस्ट जो हम शेयर करना चाहते हैं वो बहुत शेयर करी है. बट मैं अगर तुमसे पूछूं कि किसी बिगनर को शुरू करना है तो what कौन सा क्या माइंडसेट के साथ शुरू करें, बिकॉज एक्चुअली द ग्रास इज ऑलवेज ग्रीनर ऑन द अदर साइड. एवरी वन इज यू नो लोग दूसरे लोगों को देखते हैं, शाइनी ऑब्जेक्ट सिंड्रोम, वी ऑल नो दिस, दिस हैपेंस ऑल द टाइम. तो व्हाट यू विल सजेस्ट टू अ न्यूबी हु इज ऑन द फेंस, स्टिल थिंकिंग अबाउट स्टार्टिंग दिस अप, और मे बी ही इज फियरफुल राइट नाउ, और तो व्हाट विल यू से, क्या बोलोगे उस बंदे को? पहला तो ये कि आप स्टार्ट कर रहे हो जब, तो यू नीड टू हैव द बजट टू स्टार्ट. दूसरा ये कि व्हेन यू आर स्टार्टिंग एक्सपेक्ट टू फेल द फर्स्ट फ्यू टाइम, इट्स बाउंड टू हैपन. अगर मैं समझता हूँ कि आप कैंपेन कर रहे हो, दो चार कैंपेन कर रहे हो, पांच कैंपेन कर रहे हो, दस कैंपेन कर रहे हो, सक्सेसफुल नहीं होता है, हम डिस्करेज फील करते हैं, बट That is the part of the learning process. वो होने ही वाला है. मतलब मैंने जब स्टार्ट किया तो मेरे साथ भी हुआ था. अभी इतने साल के एक्सपीरियंस के बाद भी प्रिंट ऑन डिमांड इंडस्ट्री ऐसा है कि हम 10 टू 20 डिजाइन करते हैं तो एक उसमें सक्सेसफुल होता है, राइट? तो यू हैव टू एक्सपेक्ट फेलियर, बिकॉज इट्स जस्ट अ पार्ट ऑफ द गेम हियर. इवन समबडी हैज एक्सपीरियंस मी, और जो मैं मतलब मैं अपने बारे में नहीं बोलूंगा, मैं और भी मेरे जो फ्रेंड्स हैं, आई नो अ लॉट ऑफ पीपल हु आर डूइंग वेल और जो करते हैं, उनके साथ भी ऐसा होता है. तो डेफिनेटली माइंडसेट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इन दिस गेम. मोस्टली क्या होगा कि लोग स्टार्ट करेंगे, पांच छह कैंपेन में फेलियर होगा, वो डिस्करेज हो जाएंगे, दे विल गिव अप, अगेन दे विल ट्राई आफ्टर फ्यू मंथ्स, बट देन अगेन दे आर स्टार्टिंग फ्रॉम स्क्रैच, राइट? तो भाई अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो ये माइंडसेट रखो कि आप इमीडिएटली सक्सेसफुल नहीं होगे, बट यू हैव टू कीप लर्निंग. ये भी इम्पोर्टेंट है कि आप सेम चीज ना करते रहो. आप कुछ गलत कर रहे हो तो आप उसे सीखो. आप जस्ट पॉज, लुक एट योर नंबर्स,
देखो कि आपने क्या गलत किया, कहाँ पे इम्प्रूव कर दे सकते हो, कहाँ पे इम्प्रूव करने का स्कोप है, एंड अगर आप ट्राई करते रहो कंटिन्यूअसली व्हाइल इम्प्रूविंग, देन डेफिनेटली यू आर गोइंग टू हिट अ विनर. और जब आपके पास वो विनर आएगा तो आपने जो भी लॉसेस पहले किया है, इट विल रिकवर ऑल दोस लॉसेस एंड यू विल आल्सो मेक प्रॉफिट ऑन टॉप ऑफ दैट, राइट. एक तो ये हो गया. दूसरा, मैं जो जो स्टार्ट करते हैं उनको ये बोलता हूँ, डोंट गेट मैरिड टू योर डिजाइन. ये हमारा मंत्र है हमारी कंपनी में. मतलब कोई डिजाइनर करता है तो उसको लगता है कि मैंने जो डिजाइन किया ये बेस्ट डिजाइनर है, राइट. तो जब न्यू डील स्टार्ट करते हैं तो मे भी वो डिजाइन, श्लोका वैसे पहले ही शादीशुदा है तो वो मैरी कर भी नहीं सकते किसी डिजाइन. तो वही लोग को लगता है कि नहीं, जब मैंने बहुत रिसर्च करके किया है ये तो सक्सेसफुल होना चाहिए. और उसके चक्कर में लोग क्या करते हैं कि जो उनका टेस्टिंग बजट होता है उससे ज्यादा स्पेंड कर देते हैं, एंड देन दे आर लेफ्ट विद लेस मनी फॉर टेस्टिंग अदर डिजाइन, राइट. तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप हैव अ स्ट्रिक्ट टेस्टिंग बजट एंड स्टिक टू दैट. वंस यू आर पास दैट टेस्टिंग बजट, एक डिजाइन के लिए आपने डिसाइड किया है जो आप उससे स्टिक करो, अगर उससे वहां तक स्पेंड हो जा रहा है आप कैंपेन को स्टॉप करो एंड मूव ऑन टू अ नेक्स्ट डिजाइन, राइट. श्लोका ने एक्चुअली दो तीन बातें बहुत सही बोली हैं, जिसमें से मैं बोलूंगा कि जो सक्सेसफुल ना होना, मतलब एक्चुअली एक बात मैं पहले भी बोल चुका हूँ ये बात, और मैं बार बार बोलूंगा कि ये चीज मान लो कि फेलियर मिलेगा, मतलब देयर इज नो स्किपिंग टू दिस, ये पार्ट तो भूल नहीं सकते. मतलब शुरू करना है तो ये मान के चलो कि भैया 15-20-30 बार मैं फेल होऊंगा, और अगर फेल नहीं हो रहा तो दैट मीन्स आई एम डूइंग समथिंग रॉन्ग और आई हैव बीन जस्ट लकी. फेल होना ये तय है, इसमें कोई भी इफ बट या कोई भी इसमें कोई क्वेश्चन मार्क नहीं है, ये चीज मान के रखना. अगर 5 कैंपेन लॉन्च करने के बाद, 5 डिजाइन लॉन्च करने के बाद, 5 प्रोडक्ट लॉन्च करने के बाद अगर गिव अप करना है तो मान के चलना कि बिजनेस हमारे लिए था ही नहीं. वी आर वेरी अपफ्रंट ऑन दिस, सक्सेसफुल नहीं हो सकते, यू हैव टू पुट एवरीथिंग ऑन द टेबल, एवरीथिंग ऑन द टेबल. सो ये चीज मान के चलना ही पड़ेगा कि यू गोना बी अनसक्सेसफुल इन योर 5, 10, 15, 20, 30. दूसरी बात, जो बात बोली कि वी हैव टू कीप ऑन चेकिंग कि क्या गलत किया, उसे इम्प्रूव करना है. ये भी नहीं करना कि गलतियां करनी है और बस ये मान के चलना है कि आंखें बंद करके गलती करनी है और ठीक हो जाएगा. नहीं, यू हैव टू बेसिकली ट्रैक, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. यू हैव टू सी व्हाट्स नॉट वर्किंग एंड सी व्हाट इज वर्किंग. अगर यू आर गेटिंग सेल्स ऑन समथिंग, दैट मीन्स दैट इज वर्किंग. एंड इफ यू आर नॉट गेटिंग सेल्स ऑन अ पर्टिकुलर नीश, इफ यू आर नॉट गेटिंग सेल्स इन अ पर्टिकुलर नीश बट यू आर गेटिंग सेल्स इन अनदर नीश, दैट मीन्स कि उस नीश के अंदर जाना. और जो लास्ट चीज बोली थी श्लोका ने कि श्लोका लास्ट चीज क्या बोली थी, मेरे दिमाग से ही निकल गया. अपने इतना एक्सप्लेनेशन अच्छा दिया, मैं भी उसको सुनने में बिजी हो गया था. मुझे भी नहीं याद एक्चुअली क्या क्या बोला था. नो इश्यूज, बस ये मान के चलिए कि यू हैव टू टेक एक्शन एंड दैट्स इट. इसके अलावा कुछ नहीं, यू जस्ट हैव टू टेक एक्शन एंड बी रेडी टू लाइक जो भी मिले रस्ते में, जस्ट कीप ऑन लर्निंग, कीप ऑन बिल्डिंग एंड इट विल टेक टाइम. इट्स नॉट गोना बी जस्ट लाइक दैट, आएगा नहीं, ऐसे नहीं होने वाला. बिकॉज सी हमारे साथ भी, तो मैंने ये बोला था कि डिस्करेज नहीं होना है, मतलब हमारे साथ इतने साल के एक्सपीरियंस के बाद भी ऐसा होता है, यही पॉइंट है, करने के बाद एक सक्सेसफुल होता है और जब आपका सक्सेसफुल डिजाइन होगा तो आपने जो मनी लूज किया आप वो रिकूप कर लोगे और उसके ऊपर आप प्रॉफिट भी अर्न करोगे. यस, और ये एक्चुअली ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि लोग सोचते हैं कि मे बी दीज गाइज आर डूइंग गुड नंबर्स तो ये कुछ भी टच करते हैं तो इट टर्न्स इनटू गोल्ड. नहीं, एक्चुअली मैं मुझे लगता है कि अब हम ज्यादातर जो भी टच करते हैं ना उसमें हमें और ज्यादा लगाने पड़ता है मेहनत. पहले ये होता था, पहले हम बहुत ज्यादा फुल फोकस के साथ, बिकॉज एवरी पेनी काउंट्स, तो पहले ज्यादा सतर्क होके होता था. अब वी आर काइंड ऑफ समटाइम्स, इट्स फॉर मी एटलीस्ट, कि वी आर लिटिल बिट मोर रिलक्टेंट ऑन दैट. सो यू डोंट रियली हैव टू डू दैट. वी आर रिलक्टेंट इन फ्यू केसेस बिकॉज काइंड ऑफ वी कैन एब्जॉर्ब दोज लॉसेस. और दूसरी बात, ऑल यू नीड इज वन प्रोडक्ट एट द एंड ऑफ द डे. ऑल यू जस्ट नीड वन प्रोडक्ट टू बेसिकली किल और जस्ट मेक ऑल दैट मनी जो आपने टेस्टिंग के समय लूज करी है. ओनली एंड ओनली वन प्रोडक्ट. एक ही प्रोडक्ट चाहिए 6 फिगर्स बनाने के लिए और एक ही प्रोडक्ट चाहिए 7 फिगर्स बनाने के लिए. सो यू जस्ट हैव टू बी राइट वंस. तो ये चीजें थी. सो श्लोका, एक और मैं न्यूबी से पूछता हूँ, तो न्यूबी से बोलता हूँ कि व्हाट इज द हिडन सीक्रेट, तो मतलब व्हाट इज द गोल्डन सॉस ऐसा जो कि कीप्स यू सक्सेस एंड वी आर नॉट गेटिंग सक्सेस. तो मैं इसका ये जवाब रहता है, द हिडन सीक्रेट इज दैट देयर इज नो हिडन सीक्रेट.
You just have to keep testing. We all मतलब वही है कि हमारे पास experience है, so maybe we are a little better, we can judge a little better. But उसके बाद भी हमें भी failure देखना पड़ता है. तो definitely आप जब start कर रहे हो, तो ये होना ही होना है. Don't let it discourage you. And guys, मतलब मैंने अपने parcel of the game. हमने मतलब मैंने personally मैं बोलूँगा कि मैंने have seen a lot of guys जो बिल्कुल beginner level पे 2017 में जिन्होंने शुरू किया. But they were so passionate, so damn passionate कि एक साल के बाद they are even sometimes आगे, like they are further ahead than us. So ये internet marketing की industry ऐसी है, या overall पूरी life में भी अगर आप बोलो कि ऐसा नहीं है कि आज जहां पे आप हो next time आप उससे आगे नहीं पहुंच सकते. आप शायद किसी और बंदे के जिससे इंस्पायर करते हो, आप उससे भी शायद 5 कदम आगे चले जाओ. बिकॉज दिस इंटरनेट मार्केटिंग इंडस्ट्री, दिस ऑनलाइन, दिस ई कॉमर्स, दिस इज सो डैम ह्यूज. एनी वन कैन बिकम एन एक्सपर्ट एज लॉन्ग एज ही इज रेडी टू लर्न एंड जस्ट डू थिंग्स. जस्ट वी आर लिविंग इन द गोल्डन एरा. या वी आर लिविंग इन अ गोल्डन एरा. सो श्लोका, हम इस इंटरव्यू को इतना ही रखेंगे, इसके बाद हम अपनी पर्सनल गप्पे मारेंगे. बट बिफोर आई लेट यू गो, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं थैंक यू बोलूंगा, थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग आउट सो मच टाइम रात के इतने बजे. एंड श्लोका अब सिर्फ मैरिड नहीं है, इज अ फादर एज वेल नाउ. तो और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बहुत ज्यादा बड़ी हुई है. तो बट एट द सेम टाइम रात को इस समय पे हम इंटरव्यू कर रहे हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज वगैरह का टेक केयर करके. ज्यादा लंबा करा तो पता चले सिर्फ इंटरव्यू करते रहना पड़ेगा पूरी रात भर, ये भी हो सकता है. निक, आई लॉस्ट यू ब्रदर. हाँ, मैं बोल रहा था अगर ज्यादा देर तक और इंटरव्यू किया तो मे भी ऐसा हो सकता है पूरी रात भर इंटरव्यू करना पड़ जाए. आई थिंक या वी हैड अ ज्यादा देर तक अगर इंटरव्यू करा तो मे भी शायद और पूरी रात भर ही इंटरव्यू करना पड़ जाए, एंट्री ना मिले रूम के अंदर, ये भी हो सकता है. सो बट थैंक यू सो मच श्लोका, थैंक यू सो मच श्लोका. बिफोर आई लेट यू गो, लोग अगर तुम्हें कांटेक्ट करना चाहें या फॉलो करना चाहें तो वो कहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं या फॉलो कर सकते हैं तुम्हें? इंस्टाग्राम, फेसबुक, व्हाट? डेफिनेटली फेसबुक पे मैं काफी एक्टिव रहता हूँ. तो मतलब हमारा एडवर्टाइजिंग वहाँ होता है, तो आई एम देयर मोस्ट ऑफ द टाइम. सो डेफिनेटली दे कैन रीच आउट टू मी ऑन फेसबुक. ओके, तो मैं श्लोका के जो पर्सनल क्रेडेंशियल्स होंगे, क्रेडेंशियल्स नहीं एक्चुअली, जो प्रोफाइल का जो लिंक होगा, आई विल शेयर इट इन दिस वीडियो डिस्क्रिप्शन, सो यू कैन फॉलो हिम. एंड लेट्स होप गाइस कि आप लोगों को ये इंटरव्यू पसंद आया हो. अगर आपको पसंद आया तो डू लेट अस नो इन द कमेंट्स. और ज्यादा से ज्यादा व्यूज आएंगे तो आई विल बी लाइक, मतलब मैं श्लोका को बोलूंगा भाई बहुत ज्यादा व्यूज आए हैं, तो एक दूसरा इंटरव्यू करते हैं, इस बार कुछ और करते हैं. कुछ मे बी शायद कुछ फिर हम टेक्निकल करें, ये तो सिर्फ बातें थी. तो मे बी वी विल टॉक अबाउट समथिंग रियल ऑनलाइन स्टफ, समथिंग विच इज वर्किंग राइट नाउ, सम एग्जाम्पल्स ऑफ डिजाइन, मे बी यू नेवर नो. सो उसके लिए आप लोगों को कमेंट करना पड़ेगा, लाइक करना पड़ेगा, शेयर करना पड़ेगा, वो सब कुछ करना पड़ेगा जो सब लोग बोलते हैं. लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, एंड सब थैंक यू बोल सकते हैं श्लोका को फॉर टेकिंग आउट हिज टाइम. थैंक यू सो मच श्लोका. नो वरीज, हैप्पी 12th. परफेक्ट श्लोका, तो चलो आई एम साइनिंग आउट राइट नाउ.